हे माय यूट्यूब फैमिली, वेलकम बैक टू माय चैनल। बहुत दिनों से रिक्वेस्ट थी कि मैं हिचकी वाला वीडियो बनाऊं, बिकॉज बहुत दिन हो चुके थे। तो आज मुझे हिचकी आ रही मॉर्निंग से, और अभी देखिए टाइम है 6:30 हुए हैं, सिर्फ 6:30। और जब से मैं उठी हूँ ना, मैं 5:30 को उठती हूँ, तो तभी से मुझे हिचकी आ रही थी। बट मैं पहले झाड़ू वगैरह निकाला, उसके बाद फिर मैं ब्रश करने के लिए गई और मुझे लगा बंद हो जाएगी, पर नहीं हुई बंद। तो मैंने सोचा चलो वीडियो कर लेते हैं, क्योंकि आप सभी की इतनी ज़्यादा रिक्वेस्ट होती है, इसी वजह से। तो इतनी ज़्यादा मॉर्निंग में ही हिचकी आ रही है। कब से आ रही है, 1 घंटा हो गया, क्योंकि मैं 5:30 बजे उठी थी और अभी 6:30 बज गए, फिर भी हिचकी जो है ना वो बंद नहीं हो रही है। तो मैंने सोचा चलो कर लेते हैं वीडियो। वैसे भी आप लोग बहुत ज़्यादा रिक्वेस्ट कर रहे थे और इतने ज़्यादा मैसेज कर रहे थे कि आप तो हिचकी वाला वीडियो बनाते नहीं हो, तो जब हिचकी आएगी तभी मैं बनाऊंगी, है ना। और ऐसा है कि आप लोग मुझे याद ही नहीं करते होंगे, इसी वजह से मुझे हिचकी नहीं आ रही थी। तो मैं अभी नहाने के लिए जाने वाली थी, बट मैंने सोचा चलो थोड़ा सा क्लिप शूट कर लेते हैं, जितना टाइम रहेगा उतना टाइम। अगर नहाने के बाद हिचकियाँ बंद हो जाए तो इस वजह से मैंने सोचा कि चलो वीडियो शूट कर लेते हैं। तो आज की हिचकियाँ ना थोड़ी सी मुझे अलग ही आ रही, मतलब कि क्या बताऊँ मैं। हिचकी आ रही है और गले में से ये हो रहा है, जैसे कि आप खाना खाने के बाद मतलब वॉमिटिंग जैसे होती है, उसके बाद यहाँ पर जैसे फील होता है ना, उसी काइंड ऑफ से। इश्क में उसके बारी हूँ मैं, ये बना है तो ये देखिए किससे हिचकी आ रही है। 2-3 मिनट का वीडियो शूट कर लूँगी, फिर जाऊँगी नहाने के लिए। बहुत ज़्यादा मिस कर रहे थे ना मेरी हिचकियों को, अभी आ गई हिचकियाँ। मेरी हिचकी जो है ना वो बड़ी ज़ोर से आती है। किचन में हूँ मैं अभी। बच्चे और हस्बैंड जी सोए हैं, और बेडरूम में फ़ैन का आवाज़ आता है, और आगे से मतलब जो आगे का रूम है हमारा, वहाँ पर मतलब कोई ना कोई कुछ ना कुछ सॉन्ग वगैरह चलाते हैं ना। मॉर्निंग में भगवान जी के हो गए या तो फिर भजन हो गए, तो उस सॉन्ग का वॉइस आ जाता है, इस वजह से। मुझे ऐसी हेयर स्टाइल अच्छी लगती है या बीच में मांग वाली, ज़रूर से कमेंट में बताना। ऐसी अच्छी लगती है या ऐसी? मुझे ऐसी पसंद है, अच्छी लगती है ना। चलो भाई नहाने चलो, टाइम हो गया नहाने का। दिया बाती भी करनी होती है,
और आज क्या है, आज मंडे है, नहीं हाँ मंडे है आज। मेरा फास्ट रहेगा आज का। जब भी हिचकियाँ आती है ना, मेरे पेट में दर्द होना शुरू हो जाता है, तो मैं क्या करती हूँ, हिचकियाँ जब भी आते हैं ना, पानी पी लेती हूँ और हिचकियों को जो है स्टॉप कर देती हूँ। चलिए अभी मैं अपना वीडियो भी स्टॉप कर लूँ, बहुत हो गई हिचकियाँ। ओके, तो हिचकियाँ तो दिन भर आती रहेगी, देखेंगे अगर आई तो आगे भी कंटिन्यू कर लूँगी। चलिए फिर मिलते हैं मेरे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। आप लोगों ने मेरी हिचकियों को बहुत ज़्यादा मिस किया, बहुत ही ज़्यादा मुझे मैसेज करे, इसके लिए मैं आप सभी की आभारी हूँ। क्या बोलते हैं, आई डोंट नो। तो थैंक यू सो मच, आप लोग मुझे इतना ज़्यादा मिस करते हो, मेरे हिचकियों को मिस करते हो। चलिए मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। बाय बाय। इश्क में इसकी पागल हूँ, ये